प्यारे बच्चो पाट में आए सारे कटिन शब्दों के अर्थ तो नहीं जानते होंगे तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आप उनको कैसे जानेंगे पाट में आए रंगिन शब्दों पर अपना करसर रोकिए अर्थ आपके सामने हैं समझ गए बच्चों चलिए अब पाट पढ़ते हैं बाग और फूल प्रस्तावना बाग, खेत, नदी, नाले, तालाब ये सब गाउं और शहर की शोभा हैं बढ़ती आबादी के कारण ये सब नश्ट किये जाते हैं और बनते हैं कारखाने और कंक्रीट के घर इन सबसे हमारा जीवन जुड़ा हुआ है खुशिया, खेल, आराम, सुक दुख इनके नश्ट होते ही लगता है जीवन सूना हो गया है कवी कहते हैं कि शहर के लिए बाजार और घर जितने आवशक हैं पेड़ भी उतने ही आवशक हैं चारो और मशीन की घर घराहट आकाश को ढगता हुआ इट के भटों से फूट ता गंधीले धुए का विस्तार घरों की मासूम खिलखिलाहट को पीती हुई पक्के मकानों की कसी हुई मुस्कान लोगों के चहरों पर पस्री हुई बाजार की सपार्ट संपन्ता मैं अजनबी सा इधर उधर भटक रहा हूँ किस से पूछू यहीं कहीं आमों का बड़ा सा बाग था वह कहां गया उसके किनारे एक कुवा था बगल में एक बड़ा सा तालाब बाग में अनंत पेड थे अपनी अपनी शक्सियत थी फागुन आते ही खामोश पेड बोलने लगते थे उनके भीतर सोई उश्मा कसमसा उठती थी और धीरे धीरे वाता वरण में किसलायों की लाली बन दह कुटती थी बौरों की गंद से सबको पुकारने लगती थी बौरों में सिप फूटने लगते थे नवजीवन की गंद लिये हुए टिकोरे लोग धीरे धीरे गाउं से बाग की और सरकने लगते थे स्कूल के बच्चे बलबलाती धूल में जलते पाउं रखते हुए भागे भागे आते थे और छां में सुस्ताते थे कुवे से पानी खीच कर पीते थे तालाप में मुक्त होकर नहाते थे बड़े भुडे किसी पेड के नीचे बैठ कर बच्चों को सुनाते थे कहानिया राजा की रानी की, डाकू की दानी की, देवता की धाणव की, पशुपक्षियों की मानव की, सौतेली मा की, अनात्बच्चे की, जूटे की सच्चे की और बच्चे एक साथ रोते थे और एक साथ हसते थे भाव की एक दुनिया में साथ साथ बसते थे तरह तरह के पंच्छीयों से सुभें और शामें जुन्चुने की तरह बजने लगती थी सारे आकाश में उड़ते हुए छोटे बड़े पंखों की लय बन जाती थी बच्चे कोईलों को चिढ़ाते थे पपीहों की पुकार दुराते थे कहां गए विपेड जिन पर सावन के काले काले बादल जुक आते थे हवापत्तों में थरथराहट भरती कजली के गीतों में समा जाती थी डालों में पड़े जूलों की पेंगों में उमंग आ जाती थी खेतों में उम्रे धान के पौधों से होड लेते, लहराने लगते थे अलकें और आचल, दर्द और उल्लास के मिले हुए समवेत स्वरों से, कचार कापने लगता था कहां गए वे पेड, शादी में, ब्याह में, दर्द में, उच्छा में, लोग जिनके हरे पल्लवों के साथ होते थे, शीत में पीले पड़कर जड़ते जिनके पत्ते, लोगों के ठिटुरन में आच बन जाते थे, जिनकी सूखी टहनिया, रसोई गर में रोटियों में बदल जाती थी, इसे बाग में सापताहिक बाजार लगता था, जहां लोगों की जरूरतों से खीच कर, जोआर की सारी दुकाने सिमट आती थी, जहां लोगों के सुक दुक्का विने में होता था, और जिन्दगी अपने अभावों में भी समवात करती थी, यहीं कहीं वह बाग किन्तु अब यहां या तो खेत दिखाई दे रहे हैं या तरहा तरहा की दुकानों का स्थाई बाजार यह क्या किया लोगों ने कि पेडों की सामोहिक छाया काट कर नंगे आस्मान के नीचे अपने अपने बाजार बना लिये हैं वे नहीं जानते कि बाजार के लिए भी पूरी होते हैं.